खबर उन्नाव से, जहां एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया। जिले में 453 लोग सर्दी जुकाम खांसी मानकर अपना इलाज करा रहे थे। डॉक्टर ने जब उनके बलगम की जांच कराई तो टीबी की पुष्टि हुई। इनमें से 5 टीबी पीड़ित मरीजों की मौत भी हो गई, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर आया और चिकित्सक ने लापरवाही न बरतने की सलाह दी। सामान्य वायरल मानकर इलाज में लापरवाही लोगों पर भारी पड़ सकती है। पिछले 45 दिनों में जिले के 453 लोगों को टीबी की पुष्टि हुई। इनमें से 5 की मौत हो गई। बड़ी बात यह रही कि लोग मामूली सर्दी जुकाम खांसी मानकर अपना इलाज करा रहे थे। काफी दिनों तक इलाज कराने के बाद भी जब लाभ नहीं मिला तो चिकित्सक ने बलगम की जांच कराई, जिसमें टीबी की पुष्टि हुई। इनमें अब इनका इलाज जिला क्षय नियंत्रण कार्यालय में शुरू कर दिया। साल 2023 में 237 लोग टीबी की चपेट में आकर दम तोड़ चुके हैं। हालांकि जागरूक भी किया जा रहा है। डॉक्टर्स के अनुसार लोग खांसी और जुकाम समझकर जांच नहीं कराते, जबकि 7 दिन से अधिक खांसी आने पर जांच करा लेनी चाहिए। इन मरीजों में लापरवाही सामने आई है। टीबी उन्मूलन के तहत लोगों को जागरूक किया जा रहा है, इसके बावजूद लोग लापरवाही बरत रहे हैं। डॉक्टर हरनाम सिंह ने बताया कि इस समय जो उपचाराधीन मरीज हैं केवल 3800 के आसपास हैं, जिनका उपचार चल रहा है। सामान्य 6 रोगियों को 6 माह तक इलाज की जरूरत होती है, वहीं एमडीआर मरीजों को 9 से 11 माह तक। इसके साथ ही एक्सडीआर 6 रोगियों का इलाज निःशुल्क है। सरकार की ओर से टीबी मरीजों को 500 रुपए प्रति माह पोषण के लिए भी दिया जाता है। इसके अलावा पोषण पोटली भी दी जाती है। हमारे यहाँ पर जो उपचाराधीन मरीज हैं वो करीब 3800 के आसपास होंगे, जिन मरीजों का इलाज चल रहा है। क्योंकि मरीजों का इलाज जो है 6 महीने कम से कम चलता है। तो मान लीजिए पूर्व वर्ष से जिनका चालू हुआ तो उनका भी इलाज अभी जारी है। ठीक है, तो इस समय जो वर्तमान में हमारे पास लगभग 3800 के आसपास मरीज जो हैं वो टीबी का उपचार ले रहे हैं। और इस वर्ष में आज की तारीख तक हमारे पास तकरीबन 5 मरीजों की मृत्यु हुई है। ये मरीज वो थे जो कि बहुत ही लेट अवस्था में, मान लीजिए किसी को टीबी बहुत पुराने उससे है, पहले के समय से, और वो इलाज में बहुत लेट आया, तब तक उसका फेफड़ा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो ऐसे मरीज जिनको जानकारी नहीं है टीबी के बारे में, और वो लोग अपना नॉर्मल बुखार आ रहा है, 6 महीने से बुखार का इलाज ले रहे हैं, खांसी जुकाम का इलाज ले रहे हैं, और उसके बाद में जब वो आए तो टीबी डायग्नोस हुई, तो इस स्टेज पर होती है कि दवा चालू करने के बाद में उनके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा। तो कुल केवल अभी तक 5 ही मरीजों की मृत्यु रिपोर्टेड है, जितने मरीज हमारे पास इलाज चल रहे हैं इस वर्ष में। जो देखा जाए तो बहुत बड़ी संख्या नहीं है, लेकिन महत्वपूर्ण इस मामले में भी है कि लोगों को इस चीज़ की जागरूकता होनी चाहिए। हम लोग तमाम बार ACF अभियान चलाते हैं, प्रचार भी सब जगह आता है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने 2025 में टीबी उन्मूलन के लिए भी कहा है। तो जिसको भी 2 सप्ताह से ऊपर अगर खांसी आ रही है, बुखार आ रहा है, कभी खांसी में खून आया, भूख नहीं लगती, वजन कम हो रहा है, कोई ऐसा बच्चा है जिसको बराबर बुखार बन रहा है, वजन कम होता जा रहा है, नहीं बढ़ रहा है उसका वजन किसी भी वजह से, तो ऐसे मरीज को अपने निकटतम केंद्र पर आकर के टीबी की जांच करानी चाहिए। टीबी के इलाज में अगर लेट करेगा मरीज तो फिर अगर उसका फेफड़ा बहुत ज़्यादा डैमेज हो गया तो उसको बचाना बड़ा मुश्किल होता है। 45 दिनों में लगभग कितने मरीज आपके पास पुष्टि हुई है? हमारे पास 453 मरीज जो है 2 दिवस पहले का, क्योंकि डेली हमारे पास 5-7 नए मरीज, और जिले भर में 20-30 मरीज जो है डेली नए डायग्नोस अलग अलग जगह से होते हैं। हमारे जिला क्षय रोग केंद्र से भी औसतन 5 से 7 मरीज हम लोग डेली जो है टीबी की रिपोर्ट करते हैं। तो डेली आंकड़ा बढ़ता रहता है, कई मरीज इलाज में आते हैं। इस समय पे 453 मरीज जो है हमारे परसों की तारीख तक, कल और आज का मैं आगे जागरूकता के लिए किस तरह के अभियान? जागरूकता में हम लोगों ने जो है ACF अभियान हमारे यहाँ पर है, जिसमें हम लोग हर 3-4 महीने पर एक्टिव केस फाइंडिंग अभियान के तहत घर घर जा कर के दस्तक सब में दी जाती है, प्रत्येक घर में, कि यहाँ पर जो है आपके यहाँ ये लक्षण अगर मौजूद है तो बलगम की जांच आप कराइए निकटतम केंद्र तक। जागरूकता जो हमारे यहाँ पर है, हर जगह पर IC एक्टिविटी करी जाती है। और पिछले ACF अभियान में हम लोगों ने अक्टूबर-नवंबर में लगभग 20% जनसंख्या को हम लोगों ने कवर किया था, जहाँ पर कार्यकर्ताओं ने घर घर जा कर के बताया था। अभी भी अगर आप अधिकतर मरीजों में करेंगे, सबसे बड़े हमारे जागरूकता फैलाने वाले मरीज जो टीबी के स्वयं मरीज रह चुके हैं वो होते हैं। मेरे पास DTC में कई ऐसे मरीज हैं जिनको मैंने ठीक किया है।